रैम आपको पड़ेगा 16 GB 5600 मेगाहर्ट्ज, दो स्टिक्स 16 के दो स्टिक्स, 32 GB टोटल रैम रहेगा और 11,236 इसकी कॉस्ट जाएगी। NVMe इसमें है सैमसंग 990 EVO प्लस 1 TB, बहुत तेज है हार्ड डिस्क, है बहुत अच्छी हार्ड डिस्क है और ये आपको जाएगी 8,211 रुपीज। HDD यहाँ पे डाल रहा हूँ अगेन 2 TB की 7,200 RPM, 4,900। ग्राफिक कार्ड ले रहा हूँ आसूस का 5060 Ti जो 16 GB का ग्राफिक कार्ड है, आपको पड़ेगा 49,575।